हेलो नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप सब। भाई होप अच्छे होंगे आप सब। आज हमने बाइक रिपेयर कर रहे हैं हम आज, तो चलते हैं दिखाते हैं आपको भी बाइक रिपेयर कर रहे हैं। अंदर कार्बन जम रहा देखी सके ये तेरे टैप्टा में बोले सो टैप्टा कराई ही मैं फिर इसके बाद ने देख कंप्रेसर ही नहीं है ही तो वो यार दा। हाँ बिल्कुल स्मूथ है जी। ऑपरेटर को दो तो वो ठंडने दे फिर लगना पता। हाँ ठंडने देना। फसिया तो फसिया चाबियाँ फाइनली भाई गाड़ी स्टार्ट हो गई यार। तो हम राउंड मारने जा रहे हैं, अब देखते हैं वाला। ठीक है भाई, अच्छी खासी चल रही है, अब ठीक लग रही है। ओके रिपोर्ट, फाइनली बाइक सही होगी यार। अगर भाई आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक करें और ज़रूर बताना कि हमारी वीडियो कैसी लगी आपको। लाइक कमेंट शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर करें प्लीज़। मेरे भाई को सपोर्ट दें यार, थोड़ा सा छोटे भाई थोड़ा सा सपोर्ट दें अपने को प्लीज़ भाइयों।